कभी सोचा है कि आप किसी को उबासी लेते हुए देखते हो और आपको भी उबासी आने लगती है? तो देखो इसके कई सारे रीजंस होते हैं, जैसे कि हमारे ब्रेन में मिरर न्यूरॉन्स नाम के स्पेशल सेल्स होते हैं जिनका एक काम ये भी होता है कि कॉपी करना। मतलब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते हैं तो हमें भी उबासी आने लगती है। और एक साइंटिफिक थ्योरी तो ये भी है कि हमें उबासी ज्यादा तभी आती है जब हम उन लोगों के साथ होते हैं जो कि हमारे काफी क्लोज होते हैं, जैसे कि फैमिली और फ्रेंड्स, क्योंकि उन लोगों से हम ज्यादा इमोशनली अटैच रहते हैं एज कम्पेयर टू स्ट्रेंजर्स। और स्पेशली तभी हमारे ब्रेन के ये मिरर सेल्स ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं। लेकिन देखो ये जो जितनी भी थ्योरीज मैंने आपको बताई है ना, ये 100% प्रूव नहीं हुई है आज तक। लेकिन एक बात जो कि 100% प्रूव हो चुकी है ना, वो ये है कि हमें उबासी आती ही आती है दूसरों को देखकर।